एक आगे फसरू जा बहन वाले से टूटा था मारो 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 ये अंदर से टूटा था अंदर कल मार के टूटा था जी लाला जी हाँ जी लाला मारो हेलो ये अजय कट रहा है और 1.5 फुट बाहर आ रहा है थोड़ा आराम से उठा रहा है क्या करना ये ऐसा है यानी ये टोटल मारो जी करो आप जी मारो छोटा हाथ रखो भोसड़ी का
क्या होगा कचरा निकालना भी नहीं आज अपना हाथ पे ये सीधा थोड़ा यही पठान पड़ यही बैठा कोई बिल्कुल रहती टाकी एक रह गया कुछ रह गया कुछ मारो रहा है दम करो दे दम करो क्यों जी बोलो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम हां तू कितना ब्लैक है हमर बोला ना हमें तुम्हें रखा पड़े गया कैमरामैन हां कैमरामैन ने किस पर लाके ना कौन हाथ ला रहे छोड़ दे नहीं छोड़ यार कमाई अंदर देख एक ही मिनट में कराया आज क्या साल में एक ही मिनट लगा रहे हैं
चलो ये पाया लो ओ चलो चलो छोड़ नीचे से पहले आता छोड़ छोड़ और कोई नहीं करो ये कैमरा क्यों लगाया तुम ये ठेठ हो नहीं करो ना मामा यार मामा क्यों छोड़ रहे हो हमारे लिए कौन सा आदत है तो बेरा और बेरा बन गया वरना देखो नहीं तो ठीक है ये में रखते हैं लेकिन इसको खोलते हैं ये बेरिंग मेरे को ख़राब नज़र आ रहे हैं कौन सा ये साइड वाला अभी खुला है फिर टूट जाएंगे फिर ये ढीला इसलिए हुआ है जो बेरिंग ख़राब हुई है एक का दूसरा देखिए यूट्यूब पे चैनल है ना सीधा इसको बांधो मामा इसको बांधो बनाओ नहीं बनाओ बारे में देखो बेरिंग का क्या हाल हुआ इस पे। अब ये सब ट्रेड करें तो ये टूटेगा रास्ते फिर बोलेंगे यार वो ऐसा जो खोला था।
उठाओ मामा, थोड़ा तेल साफ तगारी में उठाओ ना, वो बड़ी तगारी में इसको साफ कर लेंगे। बड़ी तगारी उठा नहीं पाया। मतलब जी एक बार आया काम मंगा पिना जो एक बार क्या करना हम चलने दिया झाड़ भले चलने मुड़ रहे बार-बार ये विचार बंद होगा पड़ेगा अरे कौन जा रही है ग्रो किधर कोई भी बार काम चलना बाकी है क्या अपना वीडियो भेजने वाला दिखा करो वहां मजाक को बना लेना हां ना सादरी बनाओ ना अब भाषा में दबा दे दो सादरी यार ये वो बन रही है ना रजे बना कुछ बढ़िया वो बढ़िया जागिर जागिर दाओ देखो सील कौन है सील कौन सील किधर जी अजी किधर सील सील लेकिन सील और ये सारे हम का जान को क्या जा रहा जी तो दुख लग रहा है आप सेट तो आ जाएगा आप सेट जाके ला नहीं तो कौन आ रहा चौका घुमाओ जब तक खत्म कर सब पर निकाल और कुछ नहीं बढ़िया नहीं कल तक बढ़िया बन जाए कौन कल अभी गलती गाड़ी में ये काली थोड़ी
ठीक है ठीक है और जो मैं बता कैसे कैमरा ऑन है एकदम तो बड़ा बड़ी लेकिन बनाई हुई सीधा तक मुतरीना वाले ये लगे एक बार बनी मामा कहीं घूमने जाओगा वही चला के बड़े क्या चाहिए Iwan ni, dia nak tunggu berlaga deh, pakai dia kerana apa? Ini baru gua bertanya nih, kau, ये जगह भी आप बिल्कुल नहीं चल रहा है जी नहीं चलाएं जी ठीक है ठीक है सर तो किसे चढ़ो नेट पे दाना चला कटो क्या हाल है अरे ठीक है मामू जान क्या हाल है तो डाल ठीक है सारी क्या हाल है ठीक है वाला खैर वाला क्या हाल है ठीक है सिखाना चलो ले जाओ ये तो ले लो ठीक है ठीक है ना बात है मैं जवान बाहर के जवान ऑडियो चलो डालो बारी साफ करो ये बारी साफ करो डालो चलो डालो बैठ करने बारी आए बना के लाइए इमरान वो चला गया बात यारी से आना पहले मैंने क्या किया ये बस कुछ रात 8 मिनट पहले मैं लग जाता इमरान और बार बार आए जैसे जंग रोड लग रहा है जा रहा है क्या बढ़िया से शेयर बचाओ जी इसका बना ये जो है ना आज देखिए पता करिए किस साल पिछले साल भाई 2 मिनट बाद आया तो मैं क्या 2 मिनट तो बची आदमी कितनी जा रहा है वो भाई यार मैं डाल रहा है काम है कराची भी जा रहा है मुल्तान से कराची आपसे बात ना मार क्या वो बात होता है बड़ा टाइम टिकट करा जा मीडिया लगा था फिर पूछ लिया हां ले जाओ 5-6 लगा जाओ चलो ठीक है ठीक है कोई कमजोर का बंदा ला दे तगड़ा बंदा लाया ऐ कोई किना लत मार आ जाएगा बजरी का ये रख के करना कैसे होगा कमजोर का बंदा ला है और कौन करे पता तेरा पाजी और कौन हां ये को दूर में साजी जजा अला करना ना और ये क्या कर वाह नहीं आ रहा लो जी तो चाय मैं तो पिलाओ ये सब तैयार हो गया लो जी आप दो क्या बोला मैं चाह बाहर आके साथ में हो तो सारे पास ना साथ में चल क्यों जी वाह वाह सारे दादे बाबे घर पर आएंगे कहां पे ले दादे बाबे घर मैं कौन बोल भाई हां मैं तो नहीं बोल रोटी खा दो ग्राम नहीं 2 ग्राम में आ जाओ ए बस चला जा तो मैं पास हां हां मामा थोड़ा ऊपर का नीचे करो इधर थोड़ा इधर करो ये गटे निकालो मत दे ये लो ना एक पिस्कस दूस क्या तो मत कर
चलो चलो मामा, बातें नहीं करो।